छाया बुना देहो दासे, छाया बुना देहो दासे, छाया सत्संग देहो हे आमरे, छाया सत्संग देहो हे आमरे, बसे छे संग राशे, बसे छे संग राशे, बंसी जोर से बजाए रे नंदलाला।
Thank you.
आज विजय नहीं तुम बोलो शुरुआत में राशत नंबर अरे राम भद्र जल्द जल्दी माइक दे दो तो हरे कृष्णा फटाफट दो मिनट बोलो उसके बाद तुम बोल सकते हो तुम बोलोगे पांच मिनट राम भद्र बोलो ठीक है राम भद्र कृष्ण भद्र तुम भी दो दो मिनट सुना खड़े हो जाओ जल्दी जल्दी सुना लेट मत करो हरे कृष्णा हाँ खड़े हो जाओ सब वैष्णव दर्शन करो First of all, I want to pay my heartly obeisances to my spiritual masters, Nichalila Prabhupada Vishnu Pada Shiva Narayan Goswami Maharaj. At the same time, also to Nichalila Prabhupada Vishnu Pada Shiva Gaurvinda Goswami Maharaj. And also to Shiva Sridhar Maharaj, who is present here. We are very much sad that today is the last day, because tomorrow, 7 o'clock, he has to go to the airport. And when he was here, he gave so many teachings to us, especially how to be strong in our sadhana bhajan, how to chant, and so many examples he gave about Haridas Thakur, and he also gave examples that even though we are facing obstacles, how to go through and how to become strong also. Like Chaitanya Mahaprabhu, he came here on earth, he didn't came alone, he came with all his associates, and with each of his associates he established some truth. Like with Rupa Goswami, he established Ras Tattva. Sanatan Goswami has established Sambandha Tattva. Sri Raghunath Das Goswami established Prajodhan Tattva. And like Jiva Goswami established so many tattvas he established also. And Haridas Thakur, he established how to chant Harinam even. He faced so many troubles and he still continued with chanting with his Harinam. We see in this world that so many, we are living here in this world, it is like a prison house. We are thinking we are very happy in this world, but we are not happy. Like, just like good things are coming to our lives, in our lives without invitation, in the same way, troubles are always coming to our in our lives without invitation. So we have to know how to be conquer everything and how to be engaged. Like Haridas Thakur, he was so much absorbed in his chanting that he didn't have time to do other things. Like speaking gossips and anything like which is very harmful for our sadhana bhajan. Like since the sickness of birth and death is going on, how to come out? We can come out by being in contact with sadhus. And sadhus like that, we have to be in touch and we have to listen to their harikatha. Because we are thinking that if we are experiencing happiness, we are forgetting Krishna. And that's why Krishna is merciful arranging that also obstacles are coming in our life so that we can
like Kunti Devi, be observed in the Lord also. And we see that one day we have to become old. And nowadays it is like this, when we are becoming old, we see that our hair grows become gray, and we are painting our hair because we don't want to look like old. And sometimes teeth is falling out, then we are replacing the teeth because we don't want to be remembered that that is coming soon. And that's why it is very important that are actually signs which Krishna is arranging that is the reason why Krishna is arranging these things, the signs, so that we will be alert. That this world is not a place to be here in eternal. And that's why also Krishna is arranging that sadhu and that gurus are coming here in our lives, to our home also even, to remind us we should be very strong. Like when a good shopkeeper, when he's going to his home, he's making up the balance to see what he gained that day and what was his loss. So each time, before going to sleep, we should also make a balance. So then we can see what on that day, what we have done with our sadhan bhajan, what we have gained and what was his loss. And we have to make a balance also. This is very important. So, and Maharaj is teaching us how to make balance, how to overcome obstacles. And very important is don't make Vaishnava parag, because that is the number one obstacle, which is very dangerous for our sadhana bhajan. Because like if you are now Maharaj speaking Harikatha and we are collecting nectar, but if you are making offenses, especially Vaishnava parag, then like so many holes we are having, we are getting something to put nectar, but in that thing, in the pot in which the nectar we have collected by hearing Harikatha, by being in association, we see that because of Vaishnava aparad, so many holes are there. The holes can become so big that even a mad elephant can enter, and like that. So we have to be very careful and become strong and very much chant fixed number of rounds. That is very important. And keep on continuing with sadhu sangha. Krishna is arranging and that in Holland, sadhus are coming to us, to our door, to remind us, don't be hopeless. And be strong and continue with chanting and continue with sadhu sangha. जय गुरु गौरचंद्राय राधिकाय सदाय कृष्णाय कृष्ण भक्ताय चल भक्ताय नमो नमः नाम सृष्टम मृदुभिषे चतुत्र सर्वं गुरुं पश्यन् गुरुगुरु मातृं स्नातिं श्रीराधा कुंदन गिरिपुरं महो राधिका माधवासुं प्रत्युज शुक्लपतिताय सुगुरु कृष्ण नमो विष्णुपदाय राधिका जय Maharaj has ordered me to just speak a few words, and Shashikala Didi, she expressed so many, many nice words and many, many nice siddhanta, so I will just capture a few words of that and summarize it a bit and touch a few points, just in brief. First of all, I'm offering my humble obeisances to my most beloved Gurudev Nichalita Om Vishnu Pada Brahma Sepa Vrachar Yashto Prasadhikarindu Shambhu Zuhukti Maharaj
through all my Diksha Shiksha Guru Padma, especially through the lotus feet of Sri Pad Bhakti Vedanta Siddhar Maharaj, begging for his costless merits to all Vaishnavas, Vaishnavis, and all devotees that have been assembled here, please accept my Dandava Pranam. So, today is a very auspicious day, just like Maharaj is telling me every time. Today is very, very special because every day, every time Maharaj is here, he's telling so much Harikatha. And we know the importance of Harikatha. We know it so much how important it is. Even in the end, between the conversation of Sukadeva Goswami, it is said, Vikriditam Vajibiritam Tavistu. Sadhanito and the Sinatra Varnaja, Bhakti Param Bhavati, Prabhupada Kaman, Hitra Gasa, Pahitari, Acharena Dhira. How much Harikata is taking that disease of this world, he's completely purifying it. So it's very important, so much how to Harikata. So today Maharaj is last day Maharaj, so we're feeling so much grateful for him. At the same time, we cannot repay him and feel also a little bit separation from him. So what is this? Because we have so many kinds of miseries in this world. And what is the biggest misery? Mahaprabhu is asking. Mahaprabhu is asking Rai Ramananda, Dukkha Madhe Kona Dukkha Hai Guru Ta. And it is answered, Krishna Bhakta Vihara Bina Dukkha Nahi Dekhi Pa. It is to be in a separation of a great Vaishnava, that is the most difficult thing actually. It's not social media or Facebook or computer games or whatsoever, or my job, or I haven't finished my university degree or whatsoever. Mahaprabhu is giving here evidence, giving and feeling the most intense separation of a Vaishnava. That is the biggest thing we can see in Chaitanya Charitamrita, how Mahaprabhu is even feeling so much separation from Haridas Thakur. So therefore, we should take that very, very moment and utilize this, our mind, body and speech, everything in Guru and Vaishnava Seva. So Shashikala, she also explains so much and in depth that one day we will become old. One day we will become old and we won't be able to actually to do so much anymore. Therefore we have to practice. We have to practice and practice and practice. Why? Because the human life is very, very rare. There's no chance, chance that maybe next life you will get the same result again. There is no chance that you will attain a human life again. Therefore it is said, life is very, very rare. Utilize it for the greatest benefit. And what is it? What is the greatest benefit? To attain Krishna Bhakti. Under the guidance of Sisi Guru Gauranga Sisi Guru Padma. So I'll just keep it short. We're not here to listen to me, of course. Many things to say. But I'll just keep it short. And I'll just give the word again to Maharaj. Thank you very much. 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 ज्ञानस्य ज्ञानञ्जन शलाकया चक्षुर्मृतं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्राय राधिकाय तदाद्ये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः नमः विष्णुपदाय राधिकाय प्रियात्मने श्रीश्रीमद्भक्तिदां नारायणमिति नाम्ने वंशकर्तृभ्य कृपासनदेवश्च भक्तानां पाणिभ्यो वैष्णवभ्यो नमो नमः हरे कृष्ण वी हैव असेंबल्ड हियर टू हियर हरिकथा फ्रॉम आवर मोस्ट beloved Siksha Gurudev, Pujapad Bhaktiraj Shridhar Maharaj. Maharaj, out of his costless mercy, he has also given me an opportunity to speak, although I don't know why. Before we start, I would like to offer my most humble dandava pranam to Nitinila Krishna Vishnupada Sarvasa Sisman Bhaktiraj Narayan Goswami Maharaj. Secondly, I offer my most humble dandava pranam to all our Guru Varga. And thirdly, I offer my most humble reverend pranam to all of the audience, all the devotees, guests, and everybody who is sitting here, headed by Pujapad Bhaktiraj Shridhar Maharaj. Like Ramadhyay Prabhu also said, I don't want to take too much of your time. You cannot come to listen to me. You came for Maharaj. So,
let's see, 11, I'll do it in 1 minute. There is one verse in which Sri Chaitanya Mahaprabhu is giving the philosophy, he is giving the whole philosophy in a nutshell, in one shloka. Aradu Bhagavan Brajes Tanyas Taddam Vrindavanam Ramyakacht Upasana Vrajavadhu Vargena Yakalpitam Sri Madhavadam Pramanam Prem Pramartamahan Sri Chaitanya Mahaprabhu Matamidam Tatta Dronahapra. Srila Gurudev said, if you know this verse, then you know all our Siddhantas in one shloka. Aradu Bhagavan Brajes Tanyas. Who is our worshipful deity? Who should we do puja to? Krishna from Dwarka? No. Krishna from Mathura, also not. Vrajendra and then Shri Krishna, who is the son of Nanda and Yashoda. Where does he live? In Vrindavan. Ramya Kachit Upasana Vrajvadhu Vargena. Who is our example then? Who should we follow? Which kind of devotees should we follow? Should we follow in the moods? We should follow in the footsteps and in the bhav, in the mood of the gopis, as they are the most qualified and they are the highest devotees for us to follow. And Sri Chaitanya Mahaprabhu Matamidam Tadronahapara, Srimad Bhagavatam Pramanam Pramartamahan, Sri Chaitanya Mahaprabhu Matamidam. Where is this point written? In which authoritative shastra? This point is written in Srimad Bhagavatam, and who is the authority who confirms this point? That is Srimad Mahaprabhu. So we are here daily doing our Harinam, putting Tilak, although I forgot, please, I'm sorry. Doing our Anik, coming to, I put it but very lightly and Tel Gaya to Gaya. So we come here. We listen Hari Katha, we do our own Sadhan Bhajan, and we should think, we should know, actually, like Maharaj said, hum abhi achhe line mein hain, koi baat nahi, number to aayega. We are in the right line, we are in the line which will bring us to Goloka Vrindavan, as we have taken shelter of our dear Guru, Shri Madhavgadanta Narayan Goswami Maharaj, or his disciples, and this line brings us to Sri Radha Krishna. But there is only one thing you should not do, and as Shishkana Devi also told, Ramadrubu also told, and all sadhus, every speaker who is speaking is telling, do not do Vaishnava Aparadha. If you do that, a mad elephant will come and break the whole thing. So whatever you do, you're doing good, no problem, keep doing it, but please do not, please, that's not also. Do Vaishnava Parat. Thank you very much. It was maybe 2 minutes. I'm sorry. Hare Krishna. One clap for the Guru. Thank you for coming here. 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 Are you ready? Anybody want to speak? You want to speak? Hey. फटाफट बोलो एक बंदा ना दो अवज्ञानतिमिरन्धश्च ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुर्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः गुरुवे गौरचन्द्राय राधिकाय प्रियात्मने श्री श्रीमद्भक्तिवेदान्त नारायणेति नाम्ने त्रिदण्डिनं भक्तिशिरोमणिं च श्रीकृष्णप्रदप्यादृतख्याहृदये चैतन्यमिदं विद्युं सारसारं नारायणं त्वं सततं प्रपद्ये हे कृष्ण करुणा सिन्धु दीनबन्धु जगत्पते गोपीशा गोपिकाकन्त राधाकन्त नमस्तुते सप्तकञ्चन गौरङ्गे राधे वृन्दावनेश्वरी वृषभानुसुतदेवी प्रणमामि हरिप्रिये श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु निचनन्द श्रीद्वैत गदगा शिवशति गौरभक्तवृन्द बोलो हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे कृष्णा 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 हरे हरे
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. I want to pay Madandava Pranam to my Gurudev, Nityananda, Ashwata Shata, Srimad Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaj. And also want to pay Madandava Pranam to Gorgrinda Goswami Maharaj, and to the Swami Maharaj, and to Sipad Bhaktivedanta Sridhar Maharaj who are present here, and all the guests and devotees who assembled here to come to hear from Maharaj. Yesterday, Maharaj spoke about this slok. Nama Chintamani Krishna Chaitanya Rasa Vigraha Purna Sudha Nitya Mukta Vinatvam Nami Namino. This holy name, this Mahamantra, is no different from Sri Krishna himself. It possesses all the transcendental mellows of the divine consciousness. It is eternal free and liberated. And yes, he was explaining about Harinam this last past days. And I give many examples about our previous acharyas, like how they were serving their Gurudev and other Vaishnavas, like Bharati Goswami Maharaj. You gave example how he was serving our Gurudev, Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaj, when he came to his mat in a very small mat. There was not so much place to stay, and he humbly gave up his own room, and everything he put outside the room that Gurudev will not notice that it was his room. And he offered his room to Gurudev, and he served him very nicely, how humble he was, and so much example he gave. Also about Haridas Thakur, it was very heart-melting how he was chanting the holy name. Even he was beaten in the 24 marketplace, his skin came out, his bones you could see, and still he didn't give up chanting this holy name of Lord Hari. He was so much, he had so much faith in the holy name. That's why Chaitanya Mahaprabhu awarded him with this name, Namacharya Haridas Thakur. Every morning, Chaitanya Mahaprabhu went early in the morning to Jagannath temple for darshan. And after that, he went to Haridas Thakur to give his darshan. And also he gave his sent his Mahaprasadam with his dear servant Govinda to give to Haridas Thakur. And one morning his servant Govinda went to early in the morning to bring this Mahaprasadam. And Haridas Thakur said, "I'm not feeling well. I'm feeling very sick." And Govinda asked him, "What is the matter?" And he said, "My body is good, but I cannot move my fingers. I cannot chant the three lakhs Harinam." That is how many rounds? 300,000 names, and 192 rounds it is, and he couldn't complete, and that was his sickness. He said to Govinda Das. And but still he brought Mahaprasadam for him to take, and
he accept the Mahaprasada, but he only takes some more, very little bit, and he was continue chanting his holy name because he didn't completed his round. And Govinda Das, he was very worried about him because he looked very sick and skinny, and he went to Mahaprabhu and told him about Haridas Thakur. And Mahaprabhu, the next day after Mangal Aarti of Jagannath, for Jagannath Deo, he went to see Haridas. And then he asked him what is his sickness. Then he again told him that he cannot move his finger, he cannot chant this, he cannot complete his rounds, and even he wants to do. And then Mahaprabhu said he wanted to, because he cannot chant, then he requested Mahaprabhu that he want to leave his body before Mahaprabhu will end his Leela. But Mahaprabhu was not agreeing, but he said, I need association, associate like you. I don't have any associate like you. I don't want you to go. But again and again, Haridas Thakur requested Chaitanya Mahaprabhu, please don't let me see this scene, this heartbreaking scene when you leave this this world. I don't want to witness this. Please let me go before you. And the next morning, early in the morning, Chaitanya Mahaprabhu with all his associates came to Haridas Thakur, and they were singing Hari Haraya Nama Krishna Yadavaya Namaha Yadavaya Madhavaya Keshavaya Namaha Gopal Govindaram Sri Madhusudam Giridhari Gopinath Madanamahan. And Chaitanya Mahaprabhu requested his associates to sing this further, and he went to Haridas Thakur. And because Haridas Thakur also requested Chaitanya Mahaprabhu, if I want to leave my body, I want to see you beautiful lotus face. This is the last thing I want to see. And I want to say the last word, Chaitanya, Sri Krishna Chaitanya Gaurahari Gaurahari. And this way Mahaprabhu took his hat on his lap, and Haridas Thakur glanced at his beautiful lotus face and said, Sri Chaitanya Mahaprabhu, Gaurahari, Gaurahari. And this way he left his body directly. And Mahaprabhu was so much in separation, and he lift Haridas Thakur up in his hand, and he was spinning with him, running, and so much tears came from his eyes, and everyone who were close became wet because the tears of Mahaprabhu, and so much separation Mahaprabhu felt for Haridas Thakur, because he was so much special and so much determined to chant this holy name of Sri Krishna. Even he got so much difficulty, he never gave up chanting this holy name. This is a big example for us all, how even we are tired or sick or anything, we should never give up chanting this holy name, because this name is a wish-fulfilling gem. It will give you the highest treasure, this Golok Vrindavan Dham, this lotus feet of Radha Krishna. And if we continue and chanting with great faith and follow the Vaishnavas,
and their instruction, sure, one day we will get benefit and reach our goal. And okay, I will stop here. Thank you so much. बोल रही थी बोलेगी नहीं लेकिन सूर्या तो खत्म नहीं कर रही कहते श्री श्री सुखदेव गोस्वामी कहते श्री राजा कहते श्री सुखदेव गोस्वामी कहते वो 16 साल तक मुंह ही नहीं खोले 16 साल तक उन्होंने मुंह नहीं खोले लेकिन जब उन्होंने मुंह खोला ना 7 दिन तक मुंह बंद ही नहीं था कंटिन्यू उन्होंने 7 दिन तक कंटिन्यू कथा सुनाते गए कंटिन्यू 7 दिन तक इसलिए हमारी राष्ट्रप्रिया थी तो बोले बोलेगी नहीं लेकिन जब जब बोलना शुरू की बस मैंने सोचा खत्म नहीं कर रही खत्म नहीं गौरव भगवान दे हरि हरि बोल हरे कृष्ण हरि बोल तुम कुछ बोलो नहीं आज बहुत सारे भक्त बोले पहले शशिकला दीदी शुरू की मैं सुना रामभद्र महाराज पहले क्या प्राण पंडित जी फिर सबसे बड़ा पंडित यानी इसलिए आज सब भक्त लग रहे बोला तुम भी थोड़ा बोल दो मिनट बोल एवरी डे आज को महाराज आप बोला एवरी डे आज को प्रभु जी का नाम क्या है प्रभु जी रमाकांत पत्नी का नाम श्रीदेवी बाबा उड़ीसा में से हर भारत में श्रीदेवी है हरे कृष्ण ओम अज्ञानतिमिरांधस्य ज्ञानांजनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्राय राधिकाय यैस्तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः वंशाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद बोल हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 बोल हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे कृष्ण सर्वप्रथम मेरे गुरुपाद पद्म नितलीला प्रविष्ट विष्णु पाद अष्टोत्तर सतश्री श्री श्रीमद भक्ति श्री रूप सिद्धांत गोस्वामी महाराज के चरण कमल में अनंत कोटि साष्टांग दंडवत प्रणाम करता तत्पश्चात मेरे शिक्षा गुरुपाद पद्म नितलीला ब्रविष्ट विष्णु पाद अष्टोत्तर सतश्री श्री श्रीमद भक्ति वेदांत श्रील नारायण गोस्वामी महाराज के चरण सरोज में श्रद्धा पुष्पांजलि अर्पण करता हूँ उपस्थित वैष्णव वैष्णवी सभी पर मैं यथाजोग्य प्रणाम करता हूँ हरे कृष्ण आज हम लोगों का बहुत अच्छा दिन है अभी प्रभु जी बता रहे थे अच्छा दिन इसलिए भागवत में श्री सुतो गोस्वामी ये बात को कहते हैं बोले आयुर हरति वै पुंसान उद्यन अस्तंज जनसौ तस्सरी ते जम क्षणम नीत उत्तम श्लोक वार्ताया श्री सुतो गोस्वामी श्री सौनकादि ऋषियों को कह रहे हैं बोले देखो ये जो सूरज है ये सूरज नहीं वो काल है ये काल है ये सूरज है ये पूर्व दिशा में उदय होकर के पश्चिम दिशा में जब अस्त हो जाते हैं हम कहते लाला का उम्र कितना हम बोले 10 साल का हो गया और हम क्या कहते आपका कितना उम्र बोले हम 30 साल के हो गए नहीं तो 40 साल के हो गए लेकिन शास्त्र कहता है हम 30-40 साल के नहीं हो गए हम 30-40 साल हम मर गए हमारा समय इसमें नष्ट हो गया चला गया हमारे जो फिक्स परम है उसे उतना समय हमारी नष्ट हो गया हम बड़े नहीं हुए हम 30-40 साल छोटे हो गए लेकिन ये काल सभी का परमायु को नष्ट करता है
लेकिन परमा किसका नष्ट नहीं हो रहा है, बोले तस्सरी ते जम खड़म नीत उत्तम श्लोक वार्ताया। क्या जितने समय प्रभु की कथा में, भगवान के भजन में, भगवान की भक्ति में जितना समय हम व्यतीत करते हैं, केवल उतना समय ही बच गया और सारे समय हमारे नष्ट हो गई। इसलिए हमारे रमाकांत प्रभु जी और श्रीदेवी दीदी हैं, इन्होंने श्रीदेवी इसलिए इन लोगों ने क्या किया, सब अपना घर में भक्त लोगों को बुलाए, बोले आज घर में कथा होगी, कीर्तन होगी, आज घर में भगवान की प्रसाद होगी। इसलिए इन्होंने क्या किया, हमारे जो समय को अगर ये घर में नहीं बुलाते, अगर हम कथा में नहीं आते, कहीं तो होते हैं ना, कहीं सिनेमा देखते होंगे, कहीं बात करते होंगे, नहीं तो दोस्तों के साथ में कहीं घूमने गए होंगे, हाँ समय को हम कैसे कैसे इधर उधर समय में बिताते होंगे। लेकिन इन्होंने आज हम सबको अपना घर में बुलाए, जो उन्होंने हमें हरी कथा हरी कीर्तन के लिए समय दिया, ये बहुत बड़ी काम है। इसलिए प्रभुपाद कहते थे, अपना शिष्य लोगों को प्रभुपाद कहते थे, प्रभुपाद क्या बोलते थे, बोले तुम लोग मेरे बंधु हो, क्योंकि अगर तुम लोग नहीं होते ना, प्रभुपाद बोलते थे अपना शिष्यों को, बोले महाप्रभु तुम लोगों को मेरे पास में भेज दिया, चैतन्य महाप्रभु मेरे पास में तुम लोगों को भेजा, बोले क्यों, बोले भगवत कथा सुनाने के लिए, अगर तुम लोग नहीं होते हम कथा किसको सुनाते, समय तो इधर उधर बीतता ही किसी ना किसी तरह से। इसलिए प्रभुपाद कहते थे तुम लोग मेरे को विपत से उधार करने वाले मेरे दोस्त हो, इसलिए श्रोता नहीं महाप्रभु ने तुम लोगों को मेरे पास में भेज दिया है। इसलिए आज समझो हम लोगों का बहुत अच्छा दिन है, बढ़िया दिन है, इससे अच्छा दिन जीवन में कुछ भी नहीं है, हैं? अच्छा दिन कुछ भी नहीं है जितने समय हम प्रभु की कीर्तन भजन में लगाते। अभी भक्त लोग ने बड़ी बड़ी कथा सुनाई, बड़ी अच्छी अच्छी कथा सुनाई। इसलिए आज आज हमारी हॉलैंड आने का लास्ट दिन है, कल तो मैं इंडिया में जाऊंगा। इसलिए श्री गुरुदेव ने एक श्लोक सुनाते थे, इन्होंने एक श्लोक सुनाया आराध्य भगवान ब्रज से तले, गुरुदेव और एक श्लोक सुनाया करते थे, सारे शास्त्र का सार किया है। तो गुरुदेव कहीं अगर अल्प बात में बहुत सारे चीज को समझाना अगर गुरुदेव चाहते थे, गुरुदेव और एक श्लोक बोलते थे, श्लोकों ने कहते हैं लतन नाम रूप चरितादि सुकीर्तनानु क्रमेण रसना मनस निजज्य तिष्ठन व्रजे तदानुरागी जनानुगामी कालम नैद अखिल इति उपदेश सारा। याद है किसको किसको याद है इस श्लोक, किसको किसको याद है, याद है कि नहीं इस श्लोक, कोशिश करना ये श्लोक को याद करने के लिए। इसलिए गुरुदेव ये रूप गोस्वामी का उपदेश है, कहते जितने सारे इंस्ट्रक्शन में उपदेश में ये सबसे सार उपदेश है, अगर इतना चीज अगर अपना जीवन में उतार दिया समझो सब हो गया, और कुछ करने का जरूरत नहीं, केवल इतना ही यही श्लोक को अपना जीवन में उतार लो। कहते पहला किया है बोले तन नाम, पहला हमारी निष्ठा किस में होनी चाहिए, बोले भगवान के नाम में निष्ठा होनी चाहिए, हैं? इसलिए भक्त विनोद ठाकुर जैव धर्म में कहते हैं जैसे भक्त तीन तरह का है, कनिष्ठ मध्यम और उत्तम। लेकिन जो कनिष्ठ मध्यम उत्तम ये चीज को हम परखेंगे कैसे, इसका प्रमाण कैसे होगा, बोले जो जितने शुद्ध हरि नाम कर रहे हैं वो उतना परिमाण में वैष्णव है। इसलिए निर्भर करता है जो हरि नाम को हम कितने शुद्ध रूप में हरि नाम कर रहे हैं। इसलिए कल सुन रहे थे ना कनिष्ठ वैष्णव कौन है, महाप्रभु को जो प्रश्न किया कनिष्ठ वैष्णव कौन है, बोले जो कभी कभी हरि नाम करता है। कहते मध्यम वैष्णव कौन है, बोले जिसकी मुंह से निरंतर हर समय हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम राम राम। हरी बार जोर करके बोलो हरे कृष्ण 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 हरे हरे
Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. जो निरंतर हरि नाम करते हैं, बोले उत्तम कौन है? बोले जिनको दर्शन मात्र से ही अपने आप मुंह में भगवान की नाम आ जाए, कल ये उत्तम वैष्णव है। इसलिए हमारी जो निष्ठा है हरि नाम का प्रति, हमारी निष्ठा होनी चाहिए, ठीक है ना। इसलिए गुरुदेव ने जो माला दिया है ऐसे नहीं उसको पूजा करने के लिए नहीं दिया, इसको रोज हरि नाम को रखना। जैसे अब जा रहे हो ट्रेन में, जैसे ट्रेन में गुरुदेव एक समय बोल रहे थे, समय को कभी नष्ट नहीं करनी चाहिए, भले ही कभी ईरो भूल जाओ लाना। गुरुदेव बोल भले ही पास से ईरो लाना भूल जाओ, लेकिन गुरुदेव कहते थे ये माला लाना कभी भूलना नहीं, क्योंकि ये माला को हर समय गुरुदेव का हर समय पास में रखा करो। जैसे ट्रेन में जा रहे हो, ट्रेन में बैठ करके जा रहे हो, फिर अपना समय को बर्बाद क्यों करोगे? जो एक एक श्वास निकल रहा है, एक जो श्वास निकल गया कहते करोड़ ईरो देने पर भी एक श्वास को वापस नहीं ला सकते। जैसे कोई अरब खरब टाटा बिरला रिलायंस कंपनी वाले जो बहुत ज्यादा पैसा वाले, अगर डॉक्टर ने जवाब दे दिया इस व्यक्ति का ये अंतिम श्वास है, इसी श्वास में खत्म हो जाएगा। अगर कोई बोले तुम्हें 4 कोहिनूर हीरे दे रहा हूं, उसका 2-3 श्वास वापस ले वापस नहीं ला सकते। ये जीवन मानव शरीर का एक श्वास की इतना कीमत है, इसलिए गुरुदेव कहते थे तब भी ये श्वास श्वास की सार्थकता है जब श्वास श्वास से हमारी भगवान के नाम निकले। जब प्रभु का नाम निकले तभी एक श्वास की सार्थकता। इसलिए महाप्रभु कहते थे नाम बिना जन भाई काल ना जाए। जैसे प्रभु का नाम को छोड़ करके एक मोमेंट भी जैसे नष्ट नहीं हो, तभी ये जीवन का सार्थकता। क्योंकि ये 84 लाख जीवन में केवल एक ही जीवा भगवान ने दिया, जिसे जीवा से भगवान का नाम ले सकते हो। गधे कुत्ते सूअर को बोलो कृष्ण कृष्ण राम राम बोलो, बोल नहीं सकता है, केवल इंसान ही बोल सकता है। इसलिए गुरुदेव कहते थे, गुरुदेव कहते थे माला को हर समय अपना पास में रखा करो, क्योंकि यही असली धन है। हाँ, यही असली हमारी धन है, ठीक है ना। भले ही दूसरे चीज को भूल जाओ घर में, लेकिन माला को मत भूला करो। गाड़ी में बैठ करके जा रहे हो, फिर क्यों समय को बर्बाद कर? माला जप करते करते जाओ ना, प्रभु का भजन हरिनाम करते करते जाओ, ठीक है ना। इसलिए एक चीज को गांठ बांध कर रखो, इतना चीज को अच्छे तरह से अपना गांठ बांध लो, समझ रहे हो। हाँ, इस चीज को गांठ बांध कर रखो, भले दुनिया भूल जाए लेकिन भगवान के नाम को कभी हम नहीं भूले। इसलिए गुरुदेव ने हरिनाम नहीं दिया, नाम चिंतामणि दिया गुरुदेव। प्रभु भगवान ने नाम चिंतामणि भगवान ने दिया, ठीक है ना। इतना अच्छे तरह से याद रखो, ठीक है। हाँ, इसलिए इस चीज को गांठ बांध कर रखो। इसलिए इसमें रूप गोस्वामी कहते पहला जो निष्ठा हमारी नाम निष्ठा, सबसे निष्ठा हमारी नाम के प्रति हमारी ये निष्ठा रहनी चाहिए है। इसलिए तद नाम, उसके बाद में कहते तत् रूप, नाम रूप है। कहते पहले तो हरिनाम करो है, और सवेरे बैठ करके कुछ हरिनाम करके अभी हरिदास ठाकुर कथा सुना रहे थे ना, बोले तुम्हारी कौन सा बीमारी? महाप्रभु बोले भैया तुम्हारी कौन सा बीमारी है? बोले एक ही बीमारी है, आज मेरी नाम पूरी नहीं हुआ है, यही बीमारी हमारी है। वो हमें को सिखा दे, 3-3 लाख हरिनाम करते हैं है? कहते आज कौन सा बीमारी तुम प्रसाद ग्रहण नहीं करोगे? बोले आज हमारी पहला बीमारी, आज जो संख्या 3 लाख हरिनाम करता था अभी 3 लाख नाम पूरी नहीं हुआ, यही बीमारी है। ये सबसे बड़ी बीमारी हमारी यही है। हर चीज तो कर लेते हैं, लेकिन भगवान की हरिनाम जब करने का बात बोले ना, फिर बहानाबाजी करते हैं, ये हो गया, ये हो गया, ये काम पड़ गया था, दूसरे के लिए कोई बहानाबाजी नहीं करते हैं है? इसलिए कहते ये बीमारी। इसलिए पहले था नाम, उसके बाद में रूप। कहते भगवान की रूप को स्मरण करनी चाहिए, लेकिन शास्त्र कहता है भागवत में बताए, लेकिन जब प्रभु का नाम को हम जप करते हैं ना, नाम जप करते करते जब हृदय निर्मल हो जाएगा, अपने आप उनका रूप अपने आप प्रकट हो जाएगा। हृदय भगवान का रूप अपने आप है, भगवान का नाम हृदय में रूप उनका प्रकट होगा। इसलिए नाम रूप, उसको बाद में बोले चरितादि। कहते भगवान की जो सुंदर सुंदर जो कथा हमें ठाकुर जी की सुंदर सुंदर हमें कथा सुननी चाहिए है।
इसलिए जब भगवान की कथा सुनोगे, अब देखना एक लड़का अगर एक लड़की को प्रेम करता है, एक लड़की अगर एक लड़का को प्रेम करता है ना, अगर उसकी कहीं कथा हो ना, उसका कान खड़ा हो जाता है। कारण क्या? बोले उसको प्रेम करता है, उसको प्रेम करता है। कहते उसी तरह हम भगवान को प्रेम करते, उसका लक्षण क्या है? उसका लक्षण है जब उसकी कथा हमें अच्छी लगने लग जाए, उनकी कथा जब हमें अच्छी लगने लग जाए, समझना सब कुछ तुम्हारी हो गया। इसलिए भागवत में बताया, धर्म सुनुष्टि तपुंसांग विश्वसेन कथा सुज न उत्पात यदि रति श्रम एवं केवल। मतलब है हर चीज में तुम्हारी रुचि है, भक्ति की दूसरे दूसरे चीज में रुचि, लेकिन उसको कथा सुनने में तुम्हारी कोई रुचि नहीं। कथा सब तुम्हारी जीरो है, सब जीरो है। अब देखना कोई लड़का जब लड़की को प्रेम करता है ना, वो लड़का दीवार में उसका नाम लिखेगा, कापी में उसका नाम लिखेगा, अपना शरीर में उसका नाम लिखेगा। बोले क्यों लिखेगा? उसको उसको प्रेम करता है, उसका प्रेम करता है, इसलिए प्रेम करता है। कहते उसी तरह हम भी भगवान को प्रेम करते हैं, उसका लक्षण क्या है? उनकी कथा में हमारी रुचि होगी। इसलिए रुक्मिणी कृष्ण के पास में पत्र लिख रही है, बोले हे प्रभु, आप मुझे नहीं देखे, मैं भी आपको नहीं देखा, लेकिन मैं जब छोटा बच्ची थी, नारद जी आकर के आपकी कथा मेरे को सुनाया करते थे, हैं? आपकी कथा सुनते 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 तुम्हारी जो तुम मेरे कण कण में तुम बैठ गए हो, तुम मेरी कण कण में बैठ गए हो, केवल तुम्हारी कथा सुनते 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 तुम्हारी प्रति मेरी रुचि हो गई। प्रभु अगर जब तक हैं, अगर आपको प्राप्त नहीं करूंगी, ये शरीर में छोड़ते रहूंगी, लेकिन इसी जगत में और किसी को मैं शादी नहीं कर सकती हूँ, शादी करूंगी तो केवल तेरे से ही मैं शादी करूंगी। इसलिए भगवान को प्रति ऐसे उन्होंने पत्र लिखा, जिस पत्र सुनकर के कृष्ण आकर के रुक्मिणी को वहां से उधार करके लेकर चले गए। बोले कैसे हो गया? बोले केवल उसकी कथा सुनते सुनते, उसकी कथा सुनते सुनते। देखो आप लोग भी यहाँ पर कैसे आए हो, पहले कथा विजय प्रभु ने कथा सुनाया, सेमिनार दिया है, है? सेमिनार दिया है, और सेमिनार सुनते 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 क्या होगा, 5-6 दिन तक जब कृष्ण कथा सुने सुने, बस मन अपने आप आकृष्ट हो गया, फिर अभी तिलक माला कंठी तिलक से भजन करना शुरू कर दिया। इसलिए जो प्रथम भक्ति संतन करी संगा, इसलिए जो पहला भक्ति श्रवण, पहले श्रवण जब भगवान की कथा सुनेंगे, फिर उनके प्रति हमारी प्रेम आएगी, रुचि कभी आएगी। इसलिए यहाँ पर कहते हैं तन नाम पहले रूप फिर चरितादि, क्या करनी चाहिए? बोले सुकीर्तनानु, कल कीर्तन नहीं सुकीर्तन। सुकीर्तन मतलब क्या? एक तो होता है केवल अपना ड्यूटी करने के लिए, एक होता है भक्ति केवल ड्यूटी कर रहे, माला इतना करना है, हाँ किसी तरह से माला किसी तरह इतना पूरी करना कर दिए। इसलिए प्रभुपाद एक सुंदर कथा सुनाया करते थे, बोले गोपाल सिंह रे बेगार काटा, ये कथा को ठीक से ध्यान से सुनो, ये प्रभुपाद की कथा है। बोले एक राज्य था, राज्य में राजा बड़ा कृष्ण भक्त है, उसमें प्रचार किया, अनाउंसमेंट किया, मेरे देश में वही रह सकता है, अब जो कंपलसरी 16 राउंड उसको माला जप करना पड़ेगा, नहीं तो मेरे देश में वो व्यक्ति रह नहीं सकता, नहीं तो देश से उसको निकाल दिया जाएगा। अभी जो भक्त लोग थे वो तो बड़े खुश हो गए, अरे वाह राजा इतने अच्छे राजा, अरे भगवान की भजन की सिखा देता है। जो भक्त थे बड़ा प्रेम से प्रभु का नाम करते थे, लेकिन जो भक्त नहीं थे वो किसी तरह से जैसे सोलमाला करना पड़ेगा, नहीं तो राजा देश से निकाल देगा। इसलिए हरे कृष्ण जैसे मुंह से ना नाम नहीं निकलता है, कृष्णा कृष्णा हरे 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 राम, एक माला कर रहा है, किसी ने आकर के बोला भैया तू क्या कर रहे हो? राजा का नाम था गोपाल सिंह, राजा का नाम गोपाल सिंह, बोले गोपाल सिंह का बेगार खाट रहा हूँ। बेगार खाट मतलब होता है बिना पैसा में जो काम कराता है, मतलब इसलिए माला कर रहा हूँ, इससे तो कुछ होने वाला नहीं, हाँ गुरुदेव ने बोल दिया, हाँ माला करने के लिए 16 माला करने के लिए किसी तरह से माला पूरी करना नहीं, ऐसे नहीं माला करनी चाहिए। कैसे नाम माला करनी? बोले नयन मंगल दस्त्र धाराया पुलकम गदगद हृदय गिरा पुलकम निचित बपु कदात नाम ग्रहण भविष्य। नाम करनी कैसे चाहिए?
नाम करने का नियम है, हैं? इसलिए एक समय श्री बामन गोस्वामी महाराज हैं, इनको पास में किसी ने आया, बोले गुरुदेव हमारे उद्धार कल्याण कैसे हो। उन्होंने बोले रोना सीखो। वो बड़े पैसा वाला आदमी था, बोलिए गुरु जी क्या कर, रोना सीखो, हम तो संसार में अलग रो रहे हैं, हम तो संसार में रो रहे हैं, कोई तन से दुखी, कोई मन से दुखी, कोई बीवी से दुखी, कोई पड़ोसी से दुखी, कोई संसार से दुखी, कोई पैसा से, हम संसार में रो रहे हैं। और गुरु जी के पास में इसलिए साधु के पास में आते हैं सुखी होने के लिए, और गुरु जी कहते रोना सीखो। अभी उनको समझ में कुछ नहीं आया, वो घर में चले गए, रात भर उनको नींद नहीं आई। कहते गुरु जी बोले रोना सीखो, भैया हम तो रो रहे हैं और क्या रोएंगे ज्यादा। फिर दूसरे दिन आए, बोले गुरुदेव आपने बताया क्या, रोना सीखो, हम तो संसार में रो ही रहे हैं और क्या रोना रोएंगे, हम तो संतों के पास में आते हैं शांति सुख मिला आनंद मिले। तब बावन गोस्वामी महाराज ने कहा देखो जब तक बच्चा नहीं रोता है ना तब तक मैया उसको स्तन नहीं पिलाती, जब बच्चा रोता है बच्चे को मैया को पता चलता अभी बच्चे को भूख लगा है, बच्चे को भूख लगी अब उसको दूध पिला है। इसलिए जब तक बच्चा नहीं रोएगा तब तक मैया दूध नहीं पिलाती। उसी तरह हमें भगवान के नाम कैसे करनी चाहिए, रो रो करके हे कृष्णा हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। यदि जो हरे कृष्ण नाम है ना ये संबोधनात्मक नाम, सब संबोधन पद है। संबोधन मतलब होता है किसी श्रेष्ठ व्यक्ति को जैसे हम संबोधन करके बुलाए, हरे मतलब हे राधिके, हे कृष्णा हरे कृष्णा मतलब हे राधे हे कृष्णा हम आपका ही नित्य सेवक है, लेकिन आपको भूलने का वजह से ये माया के संसार में आ गए और यहाँ पर दुख कष्ट उठा रहे, आप पुनः कृपा करके अपना चरण की हमें सेवा दो, चरण की हमें सेवा दो हरे कृष्णा। इसलिए फुकार फुकार करके हृदय से, और अगर आपने रो रो करके हरि नाम करोगे ना आप देखना भगवान की जल्दी जल्दी कृपा होगी, जल्दी जल्दी आपको पूरी कृपा होगी, रो रो करके हरि नाम करोगे। इसलिए थोड़ी समय निकालनी चाहिए जो कि ठाकुर के सामने बैठ करके अंतरात्मा से हृदय से हैं, ऊपर ऊपर से नहीं हृदय से हम भगवान को पुकार पुकार करके हरि नाम करें, देखना तब भी कुछ अनुभूति होगा। फिर जिंदगी भर आप भजन नहीं छोड़ोगे, भले ही दुनिया छूट जाएगी, एक दिन दुनिया तो छूटेगा ही, तुम घर तो आए नहीं छोड़ने पर ही छूटेगा, लेकिन दुनिया छूटेगी लेकिन प्रभु का भजन नहीं कभी छूटेगा, प्रभु की भक्ति कभी नहीं छूटेगी, ठीक है ना। इसलिए कोशिश करना मन नहीं लगे तो तुलसी वृक्ष को सामने रख देना, तुलसी वृक्ष रख करके हरि नाम करनी चाहिए, ठीक है ना। इसलिए तन्नाम रूप चरिता आदि बोले सुकीर्तनानु, केवल कीर्तन शब्द नहीं सुकीर्तना, सुकीर्तन मतलब होता है प्रेम को साथ में, भक्ति को साथ में है। जैसे कोई काम करता है ना बोले क्या इसे कर रहे हो, भक्ति से करो ना, ठीक से करो ना, हम कहते हैं ना क्या इसे काम कर रहे हो, फेंक फांक इधर उधर कर रहे हो, देखना हर चीज में, अरे पढ़ाई कैसे, अरे भक्ति से पढ़ाई करो, मतलब ठीक से पढ़ाई करो। कहते उसी तरह भगवान के नाम सुकीर्तनानु बोले कैसे, बोले क्रमेण रसना मनुष्य निजज्ञ, बोले कैसे क्रम से करनी चाहिए, पहले अपना रसना, रसना मतलब जो जीवा है, पहले अपना जीवा को लगाओ है, जीवा को लगाओ, क्योंकि जो कलयुग में जो कीर्तन है वो सर्वश्रेष्ठ है। अब जिसका नाम लोगे जिसका कीर्तन करोगे उसका ही तो स्मरण होगा ना, इसलिए जितने सारे भक्ति में मेरे तरफ में देखो तीन भक्ति को सर्वश्रेष्ठ बताया, पहले श्रवण कीर्तन फिर स्मरण, श्रवण कीर्तन स्मरण। देखो जो कीर्तन है वो बीच में है, ये कीर्तन को बीच में रखा, बोले ये बीच में क्यों रखा, इसलिए बीच में रखा जो ये जो कीर्तन है अगर करोगे तो एक साथ में तीन काम हो जाएगा, जैसे कीर्तन किया तो जो कीर्तन करोगे वही श्रवण होगा, और जो श्रवण होगा ना वही फिर मनन होगा, वही स्मरण वही फिर स्मरण वही होगा। इसलिए जो कीर्तन जो भक्ति कलयुग में, इसलिए महाप्रभु बोले परम विजय ते श्री कृष्ण संकीर्तनम, कलयुग में सबसे बड़ा धर्म है कीर्तन है। अब देखो अब हरिनाम, अब कोई कथा सुन रहे हो नहीं तो कोई चीज को स्मरण कर रहे हो तो ना कभी कभी मन इधर उधर भाग जाता है, कभी कभी मन इधर उधर भाग जाता है, जैसे आनी करने के लिए बैठे कुछ ध्यान करने के लिए मन पता नहीं कहाँ चले गया,
लेकिन आप एक काम करके देखना, लेकिन जब कीर्तन करते हो ना, मन कहीं नहीं जाएगा तुम्हारे, कहीं मन नहीं जाएगी, मन केवल वहीं पर टिकी रहेगी। जैसे कथा भी सुन रहे हो, जैसे देखने के लिए कथा सुन रहे हो, अगर घर की याद कर रहे हो, पता नहीं घर में क्या हो रहा है, दोस्त आया कि नहीं, गया कि नहीं, लेकिन बैठे हुए यहाँ पर, लेकिन अगर घर का स्मरण कर रहे हो, लेकिन आप यहाँ पर जोर जोर से कीर्तन करना, देखना मन और कहीं नहीं जाएगा, ये मन एकदम कीर्तन में रम जाएगा। जैसे हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, बोलो हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम राम हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम राम हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे आलसता आता होगा, थोड़ी सी एकदम जग गई, आलस सब खत्म हो गया है, एकदम चंगा हो गया है। कीर्तन से मन है पूरा चंगा हो जाता है, मन एकदम फ्रेश हो जाता है मन कीर्तन करते ही। और जो मन है इधर उधर नहीं भागती है, मन इधर उधर नहीं भागती है, इसलिए बोले क्रमेण रसना मन से निजो। इसलिए क्रम से क्या करो, पहले अपना रसना को जीवा को कथा में लगाओ है, जीवा को, क्योंकि आप जिसकी कथा बोलोगे, जिसकी कीर्तन करोगे, मन उसकी ही स्मरण करता है। फिर भैया भजन कैसे करे, बोले तिष्ठन ब्रजे, भक्ति कैसे करनी चाहिए, बोले वृंदावन में रह करके। बोले अगर सब वृंदावन में चले जाएंगे, फिर वृंदावन में रहने का जगह ही नहीं होगा, अब फिर वृंदावन में जाएंगे तो फिर भैया खाना पीना कहाँ से, हीरो कहाँ से आएगा अगर सब अगर वृंदावन चले जाए भजन करने के लिए,
भाई हीरो के भजन तो जीरो है ना, ये हीरो के बगैर जीरो है, फिर हीरो कहाँ से आएगा, फिर हम रहेंगे कैसे, खाएंगे कैसे है। इसलिए प्रतिष्ठा न ब्रजे, बोले वृंदावन में रह कर भजन करो, बोले वृंदावन में रहेंगे कैसे, तब श्री भक्ति मनोहर ठाकुर कहते हैं ना, जय दिन गृह भजन देखी गृह ते बोल कभाया, जय दिन गृह भजन देखी गृह ते बोल कभाया, प्रसाद सेवा करिते हाया सकल प्रपंच जाया, उद्धव तथा चरण रेणु भजन बोला, उद्धव तथा चरण रेणु भजन बोला। इसलिए कहते हैं वृंदावन में रहकर भजन करो, भक्त मनोहर ठाकुर कहते जिस दिन घर में हमारी कीर्तन हो ना, घर में कथा हो, भगवान की नाम हो, कहते वही वृंदावन हो गया घर तुम्हारी। अब यहाँ पर बैठे हुए हो, आपको लग रहा है क्या हालांकि में बैठे हुए हो, कहाँ लग रहा है, वृंदावन में बैठे, कहाँ पर लग रहे हो, कहाँ पर बैठे हो, वृंदावन में बैठे, क्यों, हम जिसकी कथा सुन रहे ना, ये मन जिनकी चिंतन करता है, हम वहीं पर रह रहे हैं वहीं पर। लेकिन अगर वृंदावन में रह रहे हैं, क्या वहां पर गुंडे बदमाश, कितने सारे गुंडे बदमाश, पीढ़ी फूंकने वाले, शराब पीने वाले रह रहे हैं, क्या वो वृंदावन में रह रहे, बताओ, वो क्या वृंदावन, वृंदावन में नहीं रह रहे हाँ, उनका जहां सोच है वो वही रह रहे हैं। लेकिन आप लोग सही से वृंदावन में रह रहे हो, रह रहे तो हलान में, लेकिन रह रहे हो वृंदावन में, क्यों, भगवान की कथा, उनकी कथा सुन रहे हो, उनका कीर्तन कर रहे हो, उनका भजन कर रहे हो, वृंदावन में रह रहे हो, क्योंकि जहां हमारी सोच है ना, हम वहीं पर रहते हैं। इसलिए क्या करनी चाहिए, इसलिए प्रभुपाद कहते थे हैं, भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर कहते थे, कहते जी गौड़ीय मठ मेरे जितने भक्तों का गृह है, मेरे जितने भक्तों का गृह और जो गौड़ीय मठ नहीं, कहते मैंने गोलोक वृंदावन से राधा रानी के निकुंज मंदिर को मैंने उतारा है, कहते गोलोक वृंदावन से राधा रानी के निकुंज मंदिर मैंने उतार दिया, ये घर नहीं, भक्तों का घर नहीं, कहते राधा रानी निकुंज मंदिर है, जिस घर में कीर्तन कथा पाठ हो वो घर भगवान की मंदिर बन जाती है, ठीक है ना। इसलिए कि घर को मंदिर का परिवेश कैसे देनी चाहिए, कैसे देनी चाहिए, घर में अपना घर में सुंदर अल्टार बनाओ, ठाकुर जी के लिए सुंदर एक मंदिर बनाओ, ऐसे नहीं घर का जो रिजेक्ट का स्थान ठाकुर के लिए बन रहे, और अपना लिए तो बहुत बड़ा घर सोने के लिए, अपना लिए तो बढ़िया घर एकदम चकाचक, हाँ एसी लगा करके, डल्लब गद्दी लगा करके, बढ़िया अपना लिए एकदम चकाचक, लेकिन जिसने तुम्हें घर दिया है उसको कहाँ बैठा दिया, बोले घर का सबसे रिजेक्ट स्थान में उसका घर बना दिया, बोले तुम यहीं पर रहो, और घर का जो मालिक हो तो, और घर का जो सेवक है कहाँ रह रहे, बढ़िया घर में, नहीं ऐसे नहीं होनी चाहिए। सबसे पहले ठाकुर जी घर में, घर बनाने पहले सबसे पहले देखो, सबसे सुंदर घर होनी चाहिए ठाकुर जी का, सबसे बढ़िया सुंदर जगह बना करके उनके लिए सुंदर सिंहासन बना करके, ठाकुर जी को वहां स्थापन करके, ठाकुर जी के लिए सबसे सुंदर बनाओ, ठाकुर जी के लिए हैं। आप जितने सुंदर ठाकुर को सेवा करोगे, देखो विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर के सुंदर उदाहरण दे रहे हैं, ये चीज को समझो, आप जितने सुंदर ठाकुर को सेवा करोगे ठाकुर जी को, ठाकुर जितने संतुष्ट होंगे ना, अपने आप तुम संतुष्ट हो जाओगे, अपने आप खुश हो जाएगी। बढ़िया उन्होंने एक एग्जाम्पल दिया, जैसे अपना शरीर को बढ़िया सुंदर साड़ी पहनी करके ब्यूटी पार्लर में जा करके अपना शरीर को आप अच्छे तरह से अपना शरीर को बढ़िया करके शरीर को सजाओ, सुंदर करके सजाओ, आप सजा करके आप मिरर को सामने हा? मिरर को सामने आप खड़े हो जाओ, देखना अपना शरीर को जैसे सजाओगे ना, देखना वो परछाई को सजाने का जरूरत है नहीं, वो परछाई बेस सज जाती कि नहीं, सजाया किसको, शरीर को सजाया, लेकिन परछाई अपनी आप, परछाई अपनी आप सज गई, परछाई को सजाने का जरूरत नहीं। इसका विश्वनाथ करो उदाहरण देते हैं, उसी तरह जब हम इसी शारीरिक, जब भगवान को हम श्रृंगार करते हैं, ठाकुर जी की हम सेवा करते हैं, ठाकुर जी की सुंदर सजाते हैं, कहते अपने आप हम सज जाएंगे, अगर ठाकुर जी खुश हो गए ना, हम तो अपने आप खुश हो जाएंगे,
अपने आप ठाकुर को सेंट लगा, देखना सुंदर सेंट ठाकुर जी को लगा, देखना तुम्हारे हाथ में खुशबू अपने आप आ जाएगी, आ जाएगी नहीं, ठाकुर को सुंदर फूल चढ़ाओ तुम्हारे शरीर में खुशबू आ जाएगी, अपने आप आ जाएगी। इसलिए क्या करनी चाहिए, पहले अपना घर में सबसे बढ़िया स्थान पर ठाकुर जी के लिए सुंदर अल्टार रख करके उनको पहले उनको लिए पहले देखो ठाकुर का कैसे श्रृंगार कर रहे हैं। कभी कभी अपना लिए तो अपना अलमारी देखो, या घर में कितना पता नहीं कितने सूट, कितने सलवार और कितने साड़ी, कितने हैंगर में लटका हुआ होगा। कभी कभी देखते हैं ठाकुर जी के लिए एक कपड़ा समय ठाकुर जी 10 दिन से बैठे, ठाकुर जी 1 महीना हो गया ठाकुर जी एक कपड़ा, और अपना अपना देखो कितना साड़ी है, अपना देखो कितना सूट सलवार है, अलग अलग मैचिंग का सब बना करके रखे। इसी पार्टी में जाएंगे तो ये सूट सलवार पहनेंगे, उधर जाएंगे तो ये सूट सलवार पहनेंगे उसको, लेकिन जिसने हमें दिया है सब कुछ, लेकिन उसके लिए नहीं नहीं ऐसे नहीं। जब अपना लिए कोई बढ़िया कपड़ा खरीदी करते हो पहले अपना लिए मत चिंता करो, पहले ये देखो घर में ठाकुर जी के लिए है। पहले देखो जब द्रौपदी की वस्त्र हरण हो रही थी, हैं भगवान इतने वस्त्र क्यों दिया बताओ, भगवान कृष्ण इतने वस्त्र क्यों दिए, क्योंकि भगवान परीक्षा कर रहे थे। एक दिन भगवान के अंगुल कट गई तो फिर क्या करना पड़ा, बैंडेज करना पड़ेगा। वहां के कृष्ण की 16108 पटरानियां वहां पर, 16108 पटरानी वहां पर द्रौपदी भी थी, अगर अंगुल कट गया तो क्या करोगे, कपड़े से बैंडेज कर दोगे, खून बह रही, भगवान का अंगुल से खून बह रहा था। इतने में जो कृष्ण का जो पटरानिया थे ना, ऐसे साड़ी पहनी हुई थी जिसमें सोने, हाँ सोने की जरी की एम्ब्रॉयडरी का काम, हाँ एक एक साड़ी करोड़ों करोड़ों हीरो होगा, एक साड़ी सोने की सब, हाँ अभी इतने वो सोच रहे भैया इतने कीमती साड़ी को हम फाड़ गए से, इतने कीमती साड़ी को हम फाड़ गए से, लेकिन वहां पर द्रौपदी भी थी, वो भी राजरानी है, वो भी बड़े कीमती कपड़ा पहने हुई, लेकिन द्रौपदी ने अपना साड़ी का नजर नहीं दिया उसने, कृष्ण देखते देखते सामने अपना साड़ी को उसने फाड़ दिया, फाड़ करके उसने भगवान के अंगुल में बैंडेज कर दिया। कृष्ण तो देख करके लीज के बोले द्रौपदी यहाँ पर मेरी रानियां भी थी लेकिन कोई साड़ी फाड़े नहीं, लेकिन तुम इतने कीमती साड़ी को तुमने फाड़ दिया क्यों, मेरी सेवा के लिए। इसलिए कृष्ण द्रौपदी को सखी कहते थे, द्रौपदी को सखी बोल करके संबोधन करते थे, कहते ये मेरी सखी है द्रौपदी। इसलिए बोले द्रौपदी एक दिन तुम्हारी ऋणी को मैं जरूर उतारूंगा, जरूर तेरे ऋणी को मैं जरूर उतारूंगा। कृष्ण सोच रहे हैं द्रौपदी मेरी सेवा की, कब उसकी सेवा में करूं, कब उसकी ऋणी को मैं उतारूं, कृष्ण चिंता में उसका ऋणी कैसे उतारूं। लेकिन भरी सभा में जब दुशासन वस्त्र हरण कर रहा था, दुशासन वस्त्र हरण कर रहा था, कृष्ण स्वयं वस्त्र रूप में प्रकट हो गए, शरीर में लपट गए, दुशासन का 10,000 हाथी का ताकत खत्म हो गया, लेकिन 10 गज साड़ी खत्म नहीं हुई। दुनिया देख रहे थे साड़ी को, बीच में नारी, ना नारी स्वयं एक साड़ी बन गई, ना द्रौपदी के नारी बनी साड़ी बन गई, लाल नील साड़ी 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 साड़ी, पूरा पहाड़ पहाड़ हो गया, पहाड़ पहाड़ हो गया, लेकिन साड़ी खत्म नहीं। देखो भगवान सिखा देते हैं, देखो अब ये दुनिया में आप किसको प्यार करो, दुनिया में आप किसको प्रेम करो, सारा जीवन तुम्हें अपना प्रेम से सारा जीवन उसको दे दो, उसके लिए बढ़िया बढ़िया साड़ी कपड़े लता, अब जिसको प्रेम करो सारा जीवन उसको दो, आप देखना अगर बीच में थोड़ी सी कोई कमी हो गई ना, वो देखेगा नहीं जिंदगी भर तुमने मेरे लिए क्यों, देखेगा नहीं वो, तेरे को छोड़ कर चला जाए, बोले तू जा मैं भी जा रहे। अब आप लोग खुद बताओ, हम सारा जीवन हम कोशिश कर रहे हैं सबको खुश करने के लिए, पत्नी कोशिश कर रहे हैं पति को खुश करने के लिए, पति को पत्नी को, पिता माता बच्चे को, सब खुश करने के लिए। आप बताओ सारा जीवन सेवा करते करते अभी तक किसी को खुश कर पाए हो, बताओ किसी को खुश कर पाए अभी तक, आपने अभी तक कोई खुश हुए तुम्हारी सेवा से नहीं। ये दुनिया कहते हैं बदलना, आप कैसे हो, बोले जब तक जेब में पैसा हो, आप कैसे हो जब तक जेब में पैसा हो, पैसा गर बोले आप कैसे नहीं, तुम कौन हो, तुम कौन हो?
आप नहीं बोलेंगे फिर तुम कौन हो। इसलिए करना तो किसके लिए करनी चाहिए? भगवान के लिए करो। वो एक एक चीज को याद रखते हैं भगवान, एक एक चीज को भगवान याद रखते हैं। केवल वही हमारी ऋणी को वही चुका सकते हैं। प्रेम का जो मोल है ना, ये दुनिया में कोई नहीं दे सकता तुम्हारे प्रेम का मोल। अगर दे सकता है तो कृष्ण ही तुम्हारी प्रेम का मोल केवल कृष्ण ही दे सकते हैं, ठीक है ना। इसलिए क्या करनी चाहिए, अपना घर में सबसे पहले भगवान के लिए सुंदर दरवाजा बनाओ, ठाकुर जी को वहां स्थापन करो, ठीक है। ठाकुर जी को स्थापन करके क्या करो, ठाकुर को सुंदर श्रृंगार करो, ठाकुर जी को अपना हाथों से ठाकुर को श्रृंगार करो, ठाकुर के लिए सुंदर फूल ला करके फूलों की माला बनाओ ठाकुर जी के लिए, ठीक है ना। ठाकुर जी के लिए फूल की माला बनाओ, खाना बनाओ, पहले ठाकुर जी को भोग लगाओ, सेवा करो। इसलिए देखो जो ठाकुर को सेवा करता है ना, ध्यान देकर देखो, जो ठाकुर को सेवा करता है ना, ठाकुर कौन है? नारायण है। लक्ष्मी किसकी है? नारायण की लक्ष्मी। किसका लक्ष्मी है? नारायण की लक्ष्मी। अगर आप ठाकुर को सेवा करोगे ना, भगवान इतने खुश हो जाएंगे, इतने खुश हो जाएंगे, घर में खूब पैसा आएगा, घर में खूब पैसा घर में आएगी। बोले क्यों आएगी? पैसा लक्ष्मी है, पैसा लक्ष्मी है और नारायण की लक्ष्मी है। जब उनकी सेवा करोगे तभी तो लक्ष्मी खुश होगी ना, तभी तो खुश होगी। बोले भैया लो पैसा, छुपा छुपा कर दे जाए, ले ये पैसा ले। क्यों? तो मेरे प्रभु को सेवा कर रहे हो ना, तो मेरे प्रभु को लो पैसा लो, लेकर खूब मेरे प्रभु को सेवा करो, मेरे प्रभु को खूब तुम सेवा करते रहो। इसलिए भगवान की जितने सेवा करोगे, देखो एक स्टोरी सुनो ध्यान देकर, एक स्टोरी सुनो। बोले एक समय की क्या हुआ, इंडिया में कोई एक बड़े व्यक्ति के घर में शादी हो रहा था। शादी में उन्होंने कुछ संतों को भी बुलाया, कुछ साधुओं को बुलाया। जानते साधु लोग अगर आए शादी में आशीर्वाद देंगे, कल्याण होगा। संतों को भी बुलाया, लेकिन और सारे रिश्तेदार भी आए, जो टाई कोट बूट पहन करके एकदम बढ़िया श्रृंगार करके सब आए हैं। अभी वो जो घर का जो मालिक था ना, घर का जो मालिक था, उसने देखा ये साधु लोग तो कुछ लाए नहीं, पकड़ का बाबा है, खाली हाथ में आए, और ये जो टाई कोट बूट पहन करके सब आए बढ़िया, ये तो कुछ ना कुछ लेकर के आए हमारे परिवार के साथ। इसलिए उन्होंने सोचा कि जितने संत लोग है ना, जो व्यवस्था कर रहा था, बोले ये जितने संतों का, इनको केवल खिचड़ी बना करके इनको खिला देते, केवल खिचड़ी इनको तरफ में केवल खिचड़ी भेज देना और कुछ नहीं देना। और जिधर सब टाई कोट बोट और बढ़िया श्रृंगार करके आए थे, बोले इनके लिए पिज्जा पास्ता और क्या रस, क्या लहसुन, क्या बोलते लहसुन, और क्या आपको बढ़िया बढ़िया खाना, टफो सोयाबीन और बढ़िया बढ़िया चकाचक केक, हाँ जितने बढ़िया बढ़िया है ना सब, ये सब टाई कोट बूट पहनने वाले इनको तरफ से भेज देना। अभी तो भगवान चिंता में पड़ गए, कृष्णा भगवान चिंता में पड़ गए। बोले क्यों? बोले ये तो मेरे भक्तों के लिए तो खिचड़ी भेज रहा है और इनके लिए बढ़िया बढ़िया खाना, क्योंकि संत लोग क्या करेंगे, सबसे पहले ठाकुर को भोग लगाएंगे। कोई भी चीज आएगा ठाकुर जी को, तुलसी दल से ठाकुर जी को भोग लगाएंगे, फिर भोग ला कर खाएंगे। इसका मतलब है मेरे को तो संत खाना खिला कर खुद खाएंगे, मतलब मेरे के लिए खिचड़ी और ये जो कोट बूट पहन कर खाएंगे, हाँ लहसुनिया किया इनके लिए सब, हाँ पिज्जा पास्ता केक, हाँ टफू और इनके लिए सोयाबीन चकाचक इनके लिए। इतने में भगवान कृष्ण ने क्या किया, जो व्यवस्था को कृष्ण स्वयं बन गए, बन करके उन्होंने बदला दिया। बोले भैया जितने बढ़िया बढ़िया है ना, पिज्जा पास्ता बढ़िया सबके सब संतों की तरफ भेजो, केक रसगुल्ला राबड़ी और इसलिए रसमलाई संतों की तरफ में, और जो कोट बूट सब खिचड़ी इनके तरफ खिचड़ी भेज दो, पतले पतले खिचड़ी भेज दो। भगवान आकर के उन्होंने बदला दिया, प्रोग्राम पूरा बदला दिया उन्होंने। ए संत लोग बढ़िया बढ़िया खाना, पहले ठाकुर जी को तुलसी दल से भोग लगाए और चकाचक प्रसाद लाए, और जो सब टाई कोट बोट पहन कर आए थे पतला पतला खिचड़ी खाए। इसलिए यहाँ सिखा देते है, अगर हम भगवान की अच्छी तरह से सेवा करो ना, भगवान की बढ़िया से ठाकुर जी का सेवा पूजा करोगे ना, माँ लक्ष्मी कृपा करेगी, आशीर्वाद घर में खूब हीरो आएगा, घर में खूब हीरो आएगा, ठाकुर जी खूब चकाचक इतने बढ़िया व्यवस्था कर देंगे, इतने बढ़िया व्यवस्था कर देंगे भक्तों घर में, भैया चकाचक खाना खाओ। क्यों? तुम लोग मेरे मेरे सेवा कर, लक्ष्मी सोचेगी मेरे प्रभु की सेवा कर रही है, इनके घर बढ़िया होनी चाहिए, बढ़िया ये करनी चाहिए, ठीक है ना। इसलिए क्या कहते, बोले तिष्ठन ब्रजे
भजन कैसे करनी चाहिए? बोले वृंदावन में रह करके भजन करनी चाहिए, वृंदावन वहीं पर है। इसलिए श्री भक्तिविनोद ठाकुर कहते हैं, प्रभुपाद कहते हैं, हाँ भक्तिविनोद ठाकुर कहते हैं, क्या कहते हैं, वो कह रहे हैं जथाए वैष्णव गण सही स्थान वृंदावन, गिरि तथा गोवर्धन भूमि तथा वृंदावन। कहाँ पर वृंदावन, कहाँ पर गिरिराज, कहाँ राधा कुंड श्याम कुंड, जहाँ पर मेरी कथा है, मेरी जहाँ कथा मेरी भक्ति पूजा हो रही वही वृंदावन है। इसलिए प्रभुपाद कहते मेरे जितने भक्तों का घर ही वृंदावन है, जिस घर में बच्चे पिता माता सबके सब हरिनाम भजन कर रहे हैं वही असली वृंदावन वही है, ठीक है ना। इसलिए अपना घर को क्या करना, वृंदावन बनानी, वृंदावन तभी बनेगा। रोज सवेरे उठो, उठकर क्या करो, सबसे पहले नहा धो करके सबसे पहले तिलक लगाओ, क्या करनी चाहिए, क्या करनी चाहिए, हाँ दुनिया भूल जाना लेकिन तिलक लगाना नहीं भूलना है, तिलक जरूर लगानी चाहिए। जैसे ऑफिस जाते हो लेकिन हल्का से ले लो, उसको स्लाइड करके हल्का से ले लो, पतला करके ले लो, लेकिन तिलक लगाओ, क्योंकि बगैर तिलक के हम शुद्ध नहीं होते हैं, भगवान की सेवा में अधिकार नहीं। इसलिए एक समय कोई एक स्टूडेंट बगैर तिलक के आ गए, महाप्रभु निकाल दिया क्लास से उसको, बोले तिलक लगा कर गुरु मंत्र जप नहीं किया तुमने, घर में जाओ तिलक लगा कर गुरु मंत्र जप करके तभी यहाँ पर आना। इसलिए हमारे भारत का जो सभ्यता, तुम्हारे सूरीनाम का भी होगा देखना, जब ब्राह्मण घर में पूजा करने आएगा ना, पहले तिलक लगाएगा फिर पूजा करवाएगा, बोले क्यों, बगैर तिलक के पूजा निष्फल है, ठीक है। क्या करना, एक जगह पर नहीं, बारह जगह पर तिलक लगाना, ठीक है ना। ये कवच है, तिलक नहीं, ये कवच है। माँ यशोदा कृष्ण को तिलक लगाया करती थी, हाँ माँ भगवान को, और आपको देखो, कृष्ण को देखो, हनुमान को देखो, नारायण को देखो, तिलक है कि नहीं भगवान की, भगवान भी तिलक लगाते, तिलक कितने महत्व है। कि तिलक को जो केवल दर्शन करता है उसको कृष्ण दर्शन करने का फल मिल जाता है, साक्षात भगवत दर्शन करने का प्राप्त हो। पुराण में बताया हरिभक्ति विलास में, जो व्यक्ति तिलक लगाते हैं उसको शरीर में गंगा यमुना सरस्वती नर्मदा सिंधु कावेरी दुर्गा सरस्वती राधा गीता सीता सब उसको शरीर में निवास करते हैं, ये हरिभक्ति विलास में ही बताया है। इसलिए रोज द्वादश अंग में तिलक लगाना और तिलक का स्थापन करना, ललाट के सवाय नमो उदय नारायण बख्य माधव कंठे गोविंद है, तिलक को स्थापन करनी चाहिए, रोज आचमन करनी चाहिए। पंचपात्र घर में आचमनी पात्र रखनी चाहिए, उसमें गंगे से जमुने चैव गोदावरी सरस्वती नर्मदे सिंधु कावेरी जलस्मी सरनिधि गुरु नम अपवित्र पवित्र वा सर्वावस्थान गतो विवा जस मरेत पुंडरीकाख्यम सवाया भयंकर सूची बोल करके तीर्थ का आह्वान करो, अपना सर पर तीन बार पानी छिड़कवाओ, ठीक है ना। माधव आय नमो केशवाय नमो नारायण नमो आचमन करो, तिलक स्थापन करो, ठीक है, करके ठाकुर को आरती उतारना, तुलसी परिक्रमा रोज करना, जय राधे जय कृष्ण बोल करके ठाकुर जी का आरती में मंगल श्री गुरु गौरव मंगल मूर्ति करो। अपना सवेरे समय कुछ निकालो, निकाल करके अपना पूजा सेवा करो, फिर दिन भर जाओ अपना काम करो, 24 घंटा का भक्त लोग का काम नहीं है, भक्तों का सेवा है, क्योंकि वो जो कुछ करते ठाकुर जी की सेवा के लिए। पैसा क्यों कमा रहे हो, मतलब बगैर पैसा के तो ठाकुर की सेवा कैसे होगा, इसलिए पैसा कमा रहे हैं ठाकुर जी की सेवा के लिए। खाना क्यों बना रहे हो, बोले भगवान के भोग लगेगा, खुद खाने के लिए नहीं ठाकुर जी को भोग लगेगा इसलिए भोग लगा रहे हो। बोले श्रृंगार क्यों कर रहे हो, बोले गंदे शरीर से सेवा कैसे करेंगे, बढ़िया बढ़िया कपड़ा पहने के तो सेवा करेंगे ना। हर चीज को क्या करो, भगवान की सेवा में लगा लो, बस हमारा घर ही वृंदावन है। इसलिए बोले तिष्ठ न ब्रजे, बोले तदानुरागी जनानुगामी। इसलिए करने कैसे चाहिए, बोले तदानुरागी जनानुगामी, भक्तों के अनुगत्य में, ऐसे नहीं स्वतंत्र रूप में नहीं, भक्तों का अनुगत्य में, गुरु जी के अनुगत्य में, साधु संतों का अनुगत्य में ये सब भक्ति हमें करनी चाहिए। कद अखिल ईत उपदेश सारम, बोले जितने सारे शास्त्र है उसका सार यही है, ठीक है ना। अगर इतना कर लिया तो बस हो गया बेटा, पार ही हाँ कल्याण हो जाएगा हमारे, ठीक है। इसलिए हमारे श्री राधा रामाकांत प्रभु जी और श्री श्रीदेवी, इधर आ जाओ श्रीदेवी, श्रीदेवी इधर आ जाओ, रामाकांत प्रभु इधर आ जाओ, तुम्हारे बच्चे आ जाए, बच्चे बच्चे हाँ इधर आ जाओ, हाँ एक फोटो ले लेते, सब लोग इधर घूम कर बैठ जाओ, टर्न योर फेस, माला देखो
पास में आ जाओ, पास में आओ और उसको फेसबुक पे भेज देना, ठीक है।